ट्रिगर्ड इंसान ऑफेंसिव वर्ड्स यूज नहीं करता, फिर भी लोग उसके रोस्ट से जल क्यों जाते हैं? ट्रिगर्ड इंसान चीख चिल्लाकर रोस्ट नहीं करता, वो एग्जांपल्स और लॉजिक से बात करता है। जब वो किसी ट्रेंड को रोस्ट करता है तो नाम लेने के बजाय पूरा सीन समझा देता है, जैसे फेक इमोशनल वीडियोस, फेक अपॉलॉजीज या फिर बिना मेहनत के ओवरनाइट फेम। इस तरह लोग हंस भी लेते हैं और खुद को टारगेट फील नहीं करते, और पेरेंट्स भी उसकी वीडियोस देखने देते हैं कि हाँ ये तो ठीक कह रहा है। लेकिन कभी कभी वो डायरेक्ट नाम नहीं लेता, इसलिए फैंस को लगता है कि पंच थोड़ा लाइट रह गया है। जब बाकी रोस्टर्स लोगों को तोड़ते हैं, ट्रिगर्ड इंसान इस किस्म की आदतों को तोड़ता है। यही शायद उसकी पावर है। एग्री करते हो तो सब्सक्राइब करो।